मेन जो दर्द है यहाँ से चालू होता है ना, ऐसे निकल के ऐसे चलता है ना, दोनों में। यहाँ को मोटा हड्डी और दर्द होता है उसके बाद। ठीक है, छोड़ो सांस। कैसा लग रहा है बताओ। सही है। ठीक लग रहा है? अब दर्द मेरे को तो सही है। दर्द नहीं है? मेरे सही है। अब दर्द नहीं है।